गुड आईएमसी। मेरा नाम मनोरमा, आईएमसी में रूबी स्टार। आज हम कुछ आईएमसी के प्रोडक्ट्स के बारे में इंफॉर्मेशन लेने वाले हैं। तो हमारा पहला प्रोडक्ट है एलो कफ केयर। आए दिन हम लोग को सर्दी के सीज़न में खांसी वगैरह होती रहती है। तो खांसी में अगर वेट खांसी है, ड्राई खांसी है, एलर्जिक कुछ है, तो हर इसमें आप ये कफ सिरप ले सकते हैं। दिन में 3 बार 10 ml आपको लेना है। और अगर खांसी 3 दिन में इससे सॉल्व नहीं होता है आपका खांसी का प्रॉब्लम, तो आप इसमें यही 10 ml में आप इसके 2 ड्रॉप तुलसी के डाल के आप उससे ले लेंगे तो आपका खांसी का जो तकलीफ़ है वो निकल जाएगा। गले में खराश या कोई भी कफ रिलेटेड जो भी डिजीज़ रहेगा, आप ये दोनों उसमें यूज़ कर सकते हैं। वायरल कुछ रहेगा तो उनमें भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं। अगर गले में ज़्यादा ही खराश है और थ्रोट इन्फेक्शन वगैरह का प्रॉब्लम है, तो आप ये तुलसी का गोली आप यूज़ कर सकते हैं। इसको मुंह में रखते ही आपका गले का खराश है वो ठीक हो जाएगा। गुड आईएमसी।